बीबी साड़ फरमे दिए एक दिहाड़े ना मैं अपने बच्चे के पूछे अज बकरियां चराए वे ते रज्जां ढेर वजन आज किथा गए हवे आखे अम्मा बीबी भी गाल सुनिए पहाड़े दे परों ना जिथा शेर देंदे बच्चे हाँ ते शेर ढेग रहा अम्मा आज ना मिठा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साको घेन घेन वाला इमे ली का गोल कढ़िया ने साको फरमाए ने तो सली के विच आ वञो ए वाला शेर बकरियां चरे से हाय शेर बकरियां चरावे सोना गौर करे सो शेर बकरियां चरे से गौर करो खुश थी वो जे नबी जा कलमा पढ़े से उनकी तारीफ भी थी नहीं है क्या हालात हन पे मेरे नबी दी आमद कने पालो मेरे नबी दी आमद कने पालो हालात क्या है पता है वे चिट्टी दाढ़िया लेके पुत्र वांटे बाजार च वेच देंदे हन बस मेरे महबूब ने रहमत दी आंख खोलिए ते विकण कने बच पे से आज औलाद गोजे ते हाथ रख के मिलदी है ए जेड़ा इस्ता मिलन सदका मिठे मोहम्मद वे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा दी गिच्ची च रस्सियां पा के ते औलाद मिल्कियत समन ते छिकेंदी है ते मेरे आका ने फरमाया हुन मावां दी बेअदबी ना करो।